Hello everyone, welcome to Farmer Rocks, the way of success. In today's video lecture, we will study about the evaluation parameters of pharmaceutical parenteral preparation. So this is our part 6 video, and this video is based on the evaluations of pharmaceutical parenterals. So in that we will study about the various IPQC tests of a parenterals, sterility testing, clarity test and leakage test as per the official monographs. So welcome to Farmer Rocks. You can also use the Farmer Rocks e-learning mobile application where you can find the GPAT, NIPER, DIN, pharmacist exam test series. For more details, you can contact on 9016312020. Subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of Farmer Rocks. So first of all, evaluation of parenteral products. So it includes the sterility testing, clarity test, faulty seal packaging, or it is called a leakage test. Next, pyrogen testing. In that you include the rabbit test, Lal test, and MAT, monocyte activation test. Then also about the assay or drug content uniformity. So these are the main official evaluation parameters of a pharmaceutical parenteral preparation. So first of all, sterility testing is more important. In that we cover the clarity test, leakage test, and in a pyrogen testing we study about the rabbit test, Lal test, MAT test, ki jisko kaha jata hai monocyte activation test, and assay or drug content uniformity. So first we will study about the sterility testing. So most reliable step of QC, quality control, they detect the presence of viable form of microbes in pharmacopeial final preparation. So sterility test mein hum kya karte hai, to find out about the microbes, ki microbial present hai ya nahi. All the time final preparations must be confirmed to the test for sterility as prescribed in the pharmacopoeia. Pharmacopoeia ke andar jo prescribed hai methods, iske according to you must have to finalize your preparation with the sterility testing. So this is the principle of sterility testing. Okay, most IMP principles of sterility testing. So sterility testing is based on a this principle: if viable microbes are placed in a nutritive medium kept at favorable temperature, the organism will grow and their presence can be identified by turbidity in the clear medium. Okay, ki jo viable microbes hote hai unko place kiya jata hai in a nutritive medium, ki jo microbiology ke andar jo microbial growth करवाई जाती है by using the various nutritional media. Okay, same concept जो है वो आप यहाँ पे use करोगे, and kept at favorable temperature, the organism will grow and their presence can be identified by turbidity in the clear medium. कि समझो कि पहले आपके पास है clear medium and you can see the turbidity after the completion of experiment. Okay, turbidity in the clear medium. Okay, so wo indicate karega organism growth. Classification of sterility testing is based on a two methods: membrane filtration method and direct inoculation method. To carry out this test, a sterility test media is essential. Okay, ye do main technique use ki jati hai, membrane filtration method and direct inoculation method. To carry out the sterility test of media, sterility test media is essential. जो sterility test media जो हम use करते हैं अलग अलग, so sterility test media कैसा होना चाहिए और उसके example खास important है as a exam point of view. So it should be such that it support the growth of aerobes and anaerobes and fungi, कि जो अलग अलग microorganism के type है, कि aerobics, bacteria, anaerobics and fungi. So such it such that
support the growth of microorganism. In short, if the final product is clear, then fluid thioglycolate medium can be employed. This is the most important point. Agar aapki final product clear hai completely, then fluid thioglycolate medium ki jisko hum short mein kehte hai FTM, fluid thioglycolate medium can be employed. If the product is turbid and viscid, then other mediums like soybean casein digest medium etc. you can use, but main fluid thioglycolate medium FTM can be used in a if the final product is clear. So this is the main important thing in a sterility test media. So membrane filtration method, this method is employed in the following cases: oil and oily preparation. Okay, ab ye baat hai ki membrane filtration method aapko kab aur kaha pe apply karni hai. So it is used for oil and oily preparations, alcoholic preparations, for preparations miscible with or soluble in a aqueous or oily solvents. So ye hai important membrane filtration method ka, ki ye jo teen कंडीशन में आप इसको अप्लाई कर सकते हो: ऑयली एंड ऑयली प्रिपरेशंस, अल्कोहलिक प्रिपरेशन एंड फॉर प्रिपरेशंस मिसिबल विथ सॉल्युबल इन एक्वियस और ऑयली सॉल्वेंट्स. सो दिस इज अबाउट द मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड. ओके, ये पूरा चार्ट आपको अच्छे से याद रखना है कि मेम्ब्रेन फिल्टर है और उसकी साइज कितनी है. तो 0.45 माइक्रोमीटर पोरोसिटी वाला आपको मेम्ब्रेन फिल्टर यूज करना है. सो यहां से एमसीक्यू पूछा जा सकता है, तो व्हाट इज द साइज ऑफ मेम्ब्रेन फिल्टर व्हिच इज यूज इन ए मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड ऑफ ए स्टरिलिटी टेस्टिंग. सो इट्स साइज इज ए 0.45 माइक्रोमीटर, 0.45. ये खास आपको न्यूमेरिकल्स याद रखने हैं फॉर दिस. नेक्स्ट क्या करना है आपको, फिल्टर करना है टेस्ट सॉल्यूशन बाय यूजिंग द मेम्ब्रेन फिल्टर विथ कैपेसिटी 0.45 माइक्रोमीटर पोरोसिटी. फिल्टर द टेस्ट सॉल्यूशन, आफ्टर फिल्ट्रेशन रिमूव द फिल्टर, कट द फिल्टर इनटू टू हाफ्स, फर्स्ट हाफ फॉर बैक्टीरिया एंड सेकंड हाफ इज फॉर द फंगाई. ट्रांसफर इन द 100 ml कल्चर मीडियम, फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम, इंक्यूबेट एट 30-35 डिग्री सेल्सियस फॉर नोट लेस देन 7 डेज. ऑब्जर्व द ग्रोथ इन द मीडिया. बैक्टीरिया के लिए आपको क्या यूज करना है, एफटीएम मीडियम. ओके, एंड इन सेकंड हाफ ट्रांसफर इन 100 ml कल्चर मीडिया, इट इज अ सोयाबीन केसिन डाइजेस्ट मीडियम, इंक्यूबेट एट 20-25 डिग्री सेल्सियस नोट लेस देन 7 डेज. ऑब्जर्व द ग्रोथ इन ए मीडिया. सो ये प्रोसीजर आपको फॉलो करनी है फॉर मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड. नेक्स्ट टेक्निक है डायरेक्ट इनोक्यूलेशन मेथड, इन दैट सुटेबल फॉर सैंपल्स विथ स्मॉल वॉल्यूम. ओके, डायरेक्ट इनोक्यूलेटिंग मेथड कब आपको यूज करनी है, व्हेन देयर इज अ स्मॉल वॉल्यूम पेरेंट्रल्स, वॉल्यूम ऑफ द प्रोडक्ट इज नॉट और नॉट मोर देन 10% of the volume of the medium. Suitable method for aqueous solutions, oily liquids, ointment and creams. So ये जो आपके पास समझो कि small volume में है, और volume भी कितना का, volume of the product is not more than 10% of the volume of the medium. Suitable method for aqueous solution. तो इस तरह से डायरेक्ट इनोक्यूलेटिंग मेथड कि आप टेस्ट ट्यूब के अंदर आपका सैंपल्स लेके बाय यूजिंग दिस टाइप ऑफ मीडिया. ओके, टीएसबी मतलब कि ट्रिप्टोन सोया ब्रोथ, कि जिसका दूसरा नाम है सोयाबीन केसिन डाइजेस्ट मीडियम, टीएसबी भी कहा जाता है. ओके, एफटीएम मीडियम यू कैन ऑल्सो यूज इन दिस डायरेक्ट इनोक्यूलेटिंग मेथड. सो डायरेक्ट इनोक्यूलेशन करके आप स्टरिलिटी टेस्टिंग परफॉर्म कर सकते हैं. So this is the very important table for direct inoculating method. You must have to note down the points from this table, or you can save the screenshot of this slide for the exam point of view. So, अब आपको क्या करना है
कि डायरेक्ट इनोक्युलेटिंग मेथड है आपके पास एंड व्हेन यू हैव स्मॉल क्वांटिटी ऑफ योर पेरेंटरल और क्वांटिटी ग्रेटर देन 100 ml, सो आपको कितना मीडियम यूज करना है. दिस टेबल इज फॉर मिनिमम क्वांटिटी टू बी यूज फॉर ईच मीडियम. ओके, मिनिमम क्वांटिटी टू बी यूज फॉर ईच मीडियम, कि जो आगे जो हमने अलग अलग मीडियम्स देखे, मीडिया देखे, उसकी कितनी क्वांटिटी आपको लेनी है फॉर द इनोक्युलेशन मेथड, डायरेक्ट इनोक्युलेशन मेथड. सो फर्स्ट कंडीशन, लिक्विड्स लेस देन 1 ml. समझो कि आपके पास जो भी स्टरिलिटी टेस्टिंग करनी है उसके लिए जो लिक्विड है वो है ओनली 1 ml और लेस देन 1 ml, देन द होल कंटेंट ऑफ ईच कंटेनर. ओके, द होल कंटेंट ऑफ ईच कंटेनर इज टेकन एज अ पार्ट ऑफ मिनिमम क्वांटिटी यूज. इफ योर लिक्विड बिटवीन 1 to 40 ml, देन हाफ ऑफ द कंटेंट ऑफ ईच कंटेनर बट नॉट लेस देन 1 ml. मिनिमम आपको 1 ml तो यूज करना ही है. देन लिक्विड ग्रेटर देन 40 ml एंड नॉट ग्रेटर देन 100 ml. ओके, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि समझो कि आपके पास लिक्विड कितना है, ग्रेटर देन 40 ml एंड नॉट ग्रेटर देन 100 ml, मतलब कि बिटवीन 40 ml to 100 ml है. देन यू हैव टू टेक द 20 ml. मिनिमम क्वांटिटी टू बी यूज फॉर ईच मीडियम इज ए 20 ml. लिक्विड ग्रेटर देन 100 ml, देन 10% ऑफ द कंटेंट ऑफ द कंटेनर बट नॉट लेस देन 20 ml. मतलब कि आपके पास 100 ml से ज्यादा लिक्विड है फॉर द स्टरिलिटी टेस्टिंग, देन यू हैव टू टेक 10% ऑफ कंटेंट ऑफ द कंटेनर. 10%, मतलब कि 100 का 10% करो तो 10 ml ही आएगा. बट कंडीशन क्या है, बट नॉट लेस देन 20 ml. सो समझो कि आपके पास 100 ml है तो यू हैव टू टेक 20 ml एट लीस्ट. देन 100 से समझो कि 150 ml है तो उसका 10% होगा 15 ml. बट 15 ml नहीं चलेगा, सो उस वक्त भी आपको लेना पड़ेगा 20 ml. बट सपोज यू हैव 300 ml कंटेंट लिक्विड, देन उसके 10% करेंगे तो मिलेगा 30 ml. सो इन दैट केस यू हैव टू टेक द 30 ml, बट 20 ml से लेस नहीं लेना है इन केस ऑफ लिक्विड्स ग्रेटर देन 100 ml. एंड फॉर द एंटीबायोटिक लिक्विड्स यू हैव टू टेक ओनली 1 ml. सो दिस इज द मिनिमम क्वांटिटी टू बी यूज फॉर ईच मीडियम. ओके, ये रेंजेस के अकॉर्डिंग आपको कितना कंटेंट लेना है वो खास याद रखना है फॉर जीपैट, नाइपर, डीआईएन, फार्मासिस्ट एग्जाम. सो दिस इज द मोस्ट आईएमपी टेबल. फ्रॉम दैट मेनी क्वेश्चंस विल बी आस्क इन अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स. सो डायरेक्ट इनोक्युलेटिंग मेथड, डायरेक्ट इनोक्युलेशन ऑफ द कल्चर मीडियम, सुटेबल क्वांटिटी ऑफ द प्रिपरेशंस टू बी एग्जामिन इन इज ट्रांसफर डायरेक्टली इन टू द अप्रोप्रिएट कल्चर मीडियम, इंक्यूबेट फॉर नॉट लेस देन 14 days. ओके, दिस इज द मेन कंडीशन कि खास आपको 14 days तक या फिर इंक्यूबेट फॉर नॉट लेस देन 14 days. 14 days आपको मिनिमम इंक्यूबेशन करना पड़ेगा इन डायरेक्ट इनोक्यूलेशन मेथड. सो व्हाट आर द ऑब्जर्वेशन एंड रिजल्ट इन दिस टेस्ट? सो कल्चर मीडिया इज एग्जामाइन ड्यूरिंग एंड आफ्टर द एंड ऑफ इंक्यूबेशन. द फॉलोइंग ऑब्जर्वेशन आर पॉसिबल. नो एविडेंस ऑफ ग्रोथ. फर्स्ट कंडीशन ऐसी होती है कि नो एविडेंस ऑफ ग्रोथ. ओके, कोई एविडेंस ही नहीं मिल रहे हमें कोई ग्रोथ के, देन पास द टेस्ट फॉर स्टरिलिटी. ओके, कि समझो कि आपके पास जो स्टरिलिटी मीडिया है और सॉरी स्टरिलिटी टेस्टिंग करने के लिए जो भी आपका सैंपल था कि जिसका आपने पेरेंटल प्रिपरेशंस बनाया है, देन आफ्टर यूजिंग द सूटेबल न्यूट्रिशनल ग्रोथ मीडिया एंड यू हैव मेक द प्रोसीजर ऑफ 14 days ऑफ इनोक्यूलेशन पीरियड. एंड ये 14 days के बाद भी समझो कि नो एविडेंस ऑफ ग्रोथ, 14 days के बाद आप चेक करते हो और आपके सैंपल के अंदर माइक्रोबियल ग्रोथ नहीं है, देन इट इंडिकेट्स दैट देर इज नो एविडेंस ऑफ ग्रोथ ऑफ
microorganism and your sample is free from the pyrogen. So this test will be pass. So pass the test for sterility. Next is there is evidence of growth. अब आपको एविडेंस मिल रहे हैं ग्रोथ के, देन व्हाट यू विल डू, प्रिजर्व एंड रीटेस्टिंग इज परफॉर्म. आप क्या करोगे, रीटेस्टिंग करोगे, सेम नंबर ऑफ सैंपल, वॉल्यूम एंड मीडिया एज इन ओरिजिनल टेस्ट, नो एविडेंस ऑफ ग्रोथ, पास द टेस्ट फॉर स्टेरिलिटी. ओके, ये रहेगा आफ्टर द प्रिजर्व. नेक्स्ट इज there is evidence of growth, isolate and identify the organism same as in the preserved field, different retesting is performed. After that, if no evidence of microbial growth, then product complies the test for sterility, and if the evidence of product sorry if the evidence of microbial growth बैक्टीरियल कॉलोनीज, देन प्रोडक्ट डज नॉट कम्प्लाइज द टेस्ट फॉर स्टेरिलिटी. मतलब कि जितने भी आप अटेम्प्ट्स कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद भी समझो कि आपको एविडेंस मिलते हैं माइक्रोबियल ग्रोथ के, देन प्रोडक्ट डज नॉट कम्प्लाइड द टेस्ट फॉर स्टेरिलिटी. बट इफ देर इज ए नो एविडेंस ऑफ माइक्रोबियल ग्रोथ, देन प्रोडक्ट कम्प्लाइज द टेस्ट फॉर स्टेरिलिटी. सो दिस इज अबाउट द ऑब्जर्वेशन एंड रिजल्ट रिगार्डिंग द स्टेरिलिटी टेस्टिंग. स्टेरिलिटी टेस्टिंग के बाद आपको करना है लीकेज टेस्ट. ओके, सो लीकेज टेस्ट का ये फ्लो डायग्राम खास इंपॉर्टेंट है कि फिल एंड सील्ड एम्प्यूल से आपके पास डीप इन 1% मिथिलीन ब्लू सॉल्यूशन अंडर द नेगेटिव प्रेशर इन वैक्यूम चैम्बर. वैक्यूम रिलीज कलर्ड सॉल्यूशन एंटर इन टू द एम्प्यूल्स indicates the defective sealing. The sealed ampoules are subjected to small cracks which occurs due to rapid temperature changes or due to mechanical shocks. So these are the causes of leakage. Leakage kyun hota hai? Because the sealed ampoules are subjected to small cracks. Okay, itne small cracks hoge ki aapko visually nahi dikhai dege, which is occurs due to the rapid temperature changes or due to the mechanical shocks. Vials and bottles are not suitable for this test because the sealing material is not rigid. Okay, leakage test ke liye kya use karne hai, only ampoules, because vials and bottles are not suitable for this test because of the sealing material use is not rigid. So is tarah se hota hai कि ये, हाँ आप हम देख सकते हैं कि इसके अंदर मिथिलीन ब्लू का सॉल्यूशन एंटर नहीं हुआ है. ओके, दैट्स व्हाई दिस थ्री एम्प्यूल्स आर ट्रांसपेरेंट. व्हाइल सी दिस, ओके, ये जो एम्प्यूल्स है उसके अंदर हम देख सकते हैं कि देयर इज ए एंट्री ऑफ ए मिथिलीन ब्लू सॉल्यूशन, और जो सॉल्यूशंस का कलर जो है वो चेंज हो चुका है. सो इट इंडिकेट्स दैट एम्प्यूल वन एंड एम्प्यूल नंबर 5 are defective and ampoule number 2, 3 and 4 are pass in a leakage test. Okay, so this is about the leakage testing. Ki sabse pehle kya karna hai, filled and sealed ampoules deep in 1% methylene blue solution under the negative pressure in a vacuum chamber. Vacuum release the color solution enter into the ampoules indicates the defective sealing. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये पांच एम्प्यूल्स है हमारे पास, 1, 2, 3, 4 and 5. सो एम्प्यूल नंबर 1 एंड एम्प्यूल नंबर 5 इंडिकेट्स दैट देर इज ए एंट्री ऑफ ए मिथिलीन ब्लू इन द सॉल्यूशन. सो चेंज इन ए कलर ऑफ सॉल्यूशन ऑफ दैट एम्प्यूल्स, एंड इन एम्प्यूल नंबर 2, 3 एंड 4 देर इज नो चेंज इन कलर इंडिकेट्स दैट देर इज नो एनी लीकेज इन दिस थ्री एम्प्यूल्स. So similarly, you can perform the leakage test for multiple ampoules by using this leakage test. After that, there is a clarity test. This test is also referred as a particulate matter monitoring. Clarity. Okay, clarity ke andar aapko kya check karna hai?
पार्टिकुलेट मैटर्स, मतलब कि जो पार्टिकल्स प्रेजेंट है वो आपके चेक करने हैं। तो पार्टिकुलेट मैटर्स रिफर्स टू अनवांटेड मोबाइल इनसॉल्युबल फॉरेन मैटर अदर देन गैस बबल्स प्रेजेंट इन द प्रोडक्ट। सो पार्टिकुलर मैटर उसका मीनिंग क्या है? पार्टिकुलर मैटर रिफर्स टू अनवांटेड मोबाइल इनसॉल्युबल फॉरेन पार्टिकल्स अदर देन गैस बबल, मतलब कि गैस बबल्स तो आपको दिखाई देगी बट अदर देन गैस बबल देर इज ए अनवांटेड मोबाइल इनसॉल्युबल फॉरेन मैटर्स, कि जो कुछ कंपाउंड ऐसे सॉल्युबल नहीं हुए है और एज अ इम्प्यूरिटी वो आपके पेरेंटल प्रिपरेशंस के अंदर प्रेजेंट है। सो इट इज टू बी नोटेड दैट देयर अकर्स अ वेरी डेंजरस सिचुएशन व्हेन द पार्टिकल साइज इज ग्रेटर देन आरबीसी बिकॉज दे मे ब्लॉक द ब्लड वेसल्स। ओके, कि समझो कि आप पेरेंटल यूज करते हो विथ लार्ज पार्टिकल साइज ग्रेटर देन आरबीसी बिकॉज दे मे ब्लॉक द ब्लड वेसल्स, कि जिसके कारण क्या हो सकता है, ब्लड वेसल्स जो है उनका ब्लॉकेज होने के चांसेस होते हैं ड्यू टू द लार्जर पार्टिकल साइज। सो दिस टेबल इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ए क्लैरिटी टेस्ट। यू मस्ट हैव टू टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस और यू हैव टू नोट डाउन इन योर रिकॉर्ड बुक। सो पार्टिकल साइज माइक्रोमीटर इक्वल टू और लार्जर देन एंड मैक्सिम नंबर ऑफ पार्टिकल पर ml। सपोज हमारे पास ऐसा कोई सॉल्यूशन है पेरेंटल प्रिपरेशंस और जिसकी पार्टिकल साइज है 10 माइक्रोमीटर। सो मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर ml परमिटेड आर 50। 1 ml के अंदर 50 पार्टिकल्स आर परमिटेड। ओके, इफ द पार्टिकल साइज इज 25 माइक्रोमीटर ऑफ योर प्रिपरेशन देन मैक्सिम नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर ml परमिटेड आर ओनली 5। एंड इफ योर पार्टिकल साइज ऑफ योर प्रोडक्ट इज ए 50 माइक्रोमीटर देन मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर ml इज नील। सो जैसे जैसे हम देख सकते हैं कि पार्टिकल साइज इंक्रीज होती जाती है, परमिशन जो है वो भी क्या की जाती है, डिक्रीज। कि समझो कि सिर्फ 10 माइक्रोमीटर है देन मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल एज पर ml इज ए 50 ml। ओके, कि 10 माइक्रोमीटर पार्टिकल साइज है 25, 30। सो जैसे जैसे ये वैल्यू बढ़ती जाती है ऐसे पार्टिकल्स की साइज क्या होती जाएगी, छोटी होती जाएगी। सो नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर ml विच आर परमिटेड इन ए 10 माइक्रोमीटर 50, 25, 5 एंड 50 देर इज ए नील। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टेबल। नेक्स्ट इज क्लासिफिकेशन ऑफ क्लैरिटी टेस्ट बेस्ड ऑन टू टेक्निक्स, विजुअल मेथड एंड कल्टर काउंटर मेथड। विजुअल मेथड इट इज द मोस्ट यूज एंड रिलेवेंट मेथड फॉर क्लैरिटी टेस्टिंग। इट इज एन ओल्ड मेथड। अकॉर्डिंग टू दिस मेथड द फील्ड कंटेनर्स आर एग्जामाइन अगेंस्ट अ स्ट्रॉन्ग इल्यूमिनेटिंग बैकग्राउंड विद स्विरलिंग मोशन सिंस मूविंग पार्टिकल्स आर इजियर टू आइडेंटिफाई देन स्टेशनरी पार्टिकल्स। मतलब कि आपको विजुअली क्या करने हैं, आइडेंटिफाई करने हैं अगेंस्ट स्ट्रॉन्ग इल्यूमिनेटिंग बैकग्राउंड विथ ए स्विरलिंग मोशन सिंस मूविंग पार्टिकल्स आर इजियर टू आइडेंटिफाई देन स्टेशनरी पार्टिकल्स। सो जो मूविंग पार्टिकल्स हो गए, जो फॉरेन पार्टिकल्स के जो इनसॉल्युबल है, दैट यू कैन इजिली आइडेंटिफाई दिस विजुअल मेथड। इन्वर्जन्स ऑफ कंटेनर्स कैन बी डन टू व्यू हैवियर पार्टिकल्स, डार्क बैकग्राउंड एंड लार्ज बैकग्राउंड। सो इन डार्क बैकग्राउंड यू कैन चेक द लाइट पार्टिकल्स वाइल इन ए लाइट बैकग्राउंड यू कैन फाइंड आउट द डार्क पार्टिकल्स। दिस इज द कंडीशन इन द विजुअल मेथड। नेक्स्ट इज कल्टर काउंटर मेथड। दिस इज द टेस्ट दैट इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल दैट there will be an increase in the resistance as the particle approaches and passes through the orifice. It means you have to use the two electrodes. This method requires the destruction of the product unit since an electrolyte is added to the preparations before its evaluation.
सो इसके अंदर क्या करना है आपको कि इंक्रीज इन द रेजिस्टेंस वो चेक करना है एज द पार्टिकल अप्रोचेस एंड पासिस थ्रू द ओरिफिस। ओके, एक टाइनी ओरिफिस होगा उसमें से आपका जो सॉल्यूशन पास होता है एंड यू हैव टू फाइंड आउट द इंक्रीज इन द रेजिस्टेंस एज द पार्टिकल अप्रोचेस एंड पासिस थ्रू द ओरिफिस। पार्टिकुलेट मैटर रिफर्स टू द एक्सट्रेनियस मोबाइल अनडिजॉल्व पार्टिकल्स अदर देन गैस बबल अनइंटेंशनली प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन। टू मेथड्स आर यूज, लाइट ऑब्स्ट्रक्शन पार्टिकल काउंट टेस्ट एंड माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल काउंट टेस्ट। सो लाइट ऑब्स्ट्रक्शन पार्टिकल काउंट टेस्ट यूज ए सुटेबल एपरेटस बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ लाइट ब्लॉकेज विथ अलो एन ऑटोमेटिक डिटर्मिनेशन ऑफ द साइज ऑफ पार्टिकल्स एंड द नंबर ऑफ पार्टिकल्स अकॉर्डिंग टू साइज। ओके, लाइट ऑब्स्ट्रक्शन मतलब कि कोई पार्टिकल्स प्रेजेंट होगा तो क्या होगा, लाइट के अंदर ऑब्स्ट्रक्शंस जो है वो आएंगे, और समझे कि पार्टिकल्स प्रेजेंट नहीं है तो देयर शुड बी नो एनी ऑब्स्ट्रक्शंस ऑफ ए लाइट। सो दिस कॉन्सेप्ट इज यूज टू चेक अबाउट द पार्टिकल्स कुलेट मैटर। सो लाइट ऑब्स्ट्रक्शन ऑन अ पार्टिकल काउंट दिस टेबल इज वेरी इंपॉर्टेंट। लार्ज वॉल्यूम पेरेंट्रल्स ग्रेटर देन 100 ml, पार्टिकल साइज इन माइक्रोमीटर 10 μm एंड 25 μm, मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स एवरेज इन द यूनिट टेस्टेड 25 ml और 3 per ml। आफ्टर दैट फॉर स्मॉल वॉल्यूम पेरेंट्रल्स 100 ml और लेस, पार्टिकल साइज इज सपोज 10 μm, देन मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स विच आर अलो देर आर 6000 पर कंटेनर एंड लेस देन 100 ml, देन पार्टिकल साइज 25, देन मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स विच आर अलो इट इज ए 600 पर कंटेनर। सो लार्ज वॉल्यूम पेरेंट्रल फॉर 10 25 per ml, फॉर 25 3 per ml, एन एस वी पी 100 ml है तो 6000 एंड लेस देन 100 देन 600। सो 10 25 10 25 ये दोनों कंडीशन है। देन नेक्स्ट इज माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल काउंट टेस्ट। वेट द इनसाइड द फिल्टर होल्डर फिटेड विद द मेम्ब्रेन फिल्टर विद द सेवरल मिलीमीटर ऑफ पार्टिकल फ्री वाटर। ट्रांसफर द टोटल वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन पूल और ऑफ ए सिंगल यूनिट टू द फिल्ट्रेशन फनल एंड अप्लाई द वैक्यूम। प्लेस द फिल्टर इन ए पेट्री डिश एंड अलाउ द फिल्टर टू एयर ड्राई। आफ्टर द फिल्टर हैज बीन ड्राइड प्लेस द पेट्री डिश ऑन द स्टेज ऑफ द माइक्रोस्कोप। स्कैन द एंटायर मेम्ब्रेन फिल्टर अंडर द रिफ्लेक्टेड लाइट फ्रॉम द इल्यूमिनेटिंग डिवाइस एंड काउंट द नंबर ऑफ पार्टिकल्स। सो सिमिलरली फिल्टर पेपर आपको यूज करना है। ओके, और फिल्टर पेपर कौन सा, तो मेम्ब्रेन फिल्टर आपको खास यूज करना है एंड यू हैव टू यूज द पार्टिकल फ्री वाटर। अब आपको क्या करना है, टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन पूल और ए सिंगल यूनिट ऑफ ए फिल्ट्रेशन फनल एंड आपको क्या करना है, यू हैव टू अप्लाई द वैक्यूम। देन स्कैन द एंटायर मेम्ब्रेन फिल्टर अंडर द रिफ्लेक्टेड लाइट ऑफ इल्यूमिनेटिंग डिवाइस एंड काउंट द नंबर ऑफ पार्टिकल्स। कितने पार्टिकल्स से आपको वो काउंट करने हैं, और ये है खास इंपॉर्टेंट, पार्टिकल काउंटिंग के बाद माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल काउंट टेस्ट। एलवीपी पार्टिकल साइज 10 25, एवरेज इन द यूनिट टेस्टेड 12 per ml एंड 2 per ml, मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स परमिटेड। एंड फॉर एसवीपी 100 ml एंड लेस देन 100 ml 10 25 3000 एंड 300 पर कंटेनर। सो ये दोनों टेबल आपको खास याद रखने हैं, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल काउंट का ये टेबल खास इंपॉर्टेंट है फॉर अ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। सो दिस इज अबाउट दिस लेक्चर, टू बी कंटिन्यू इन अवर नेक्स्ट वीडियो लेक्चर पार्ट 7 इन ए पेरेंट्रल्स। इन 7 पार्ट वी विल स्टडी अबाउट द पायरोजन टेस्ट, रैबिट टेस्ट, लाल टेस्ट, कंटेंट यूनिफॉर्मिटी टेस्ट।
So full chapter in a various parts. It is not the end. We'll study more in our next video lecture, part number 7. If any point is missing, you must be comment in a comment box so we can prepare the video lecture based on that topics. So thank you friends for watching this video. Share the video, subscribe the channel and press on the bell icon. You can also join the test series on our mobile application. So download the app Farmerox from Google Play, Android application on Google Play.